ये भी हमारे साथ ऑफिस चलेगी आज। ये भी आज हमारे साथ ऑफिस ही जा रही है। चलो कोई नहीं। 10 डेज क्वारंटाइन। भाई साहब वो जेल होती है, जेल से भी खतरनाक होता है बदतर बंदा वो। खाना भेजते थे ना, मुझे सिर्फ दरवाजा सभी घर ऑफिस पहुंच गए थे तो ये कहते हैं कि आप उतर जाओ, मैं गाड़ी घुमा के लगा लेता हूँ। तभी गाड़ी कफ नहीं है तो खांसी है। कफ सुना होते हैं। कहते कफ नहीं है खांसी है। हाँ तो कफ होते हैं कि कुछ होता कहते है, चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया। तब पता भी नहीं चलता। किया है। ताई जी को बोलता है कि दादी आज सुमित चाचू ने नहीं आना है, क्योंकि चाचू 3 दिन घर आते हैं, चौथे दिन ये पुरखू जाते हैं। आज नहीं घर आना। आज तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे। गुड मॉर्निंग जी। तो अभी पहुंचा इनको लेने के लिए, क्योंकि ऑलरेडी लेट ना हो जाऊं इस चक्कर में। तो अभी निकलते हैं ऑफिस के लिए। दिन की करते हैं शुरुआत माता रानी जी का नाम लेके। जय माता दी। तो कैसे हो आप? मैं बढ़िया हूँ, आप सुनाइए। मैं भी ठीक हूँ। नींद खुल गई थी? हाँ बराबर 6 बजे। वही सेम। चलो आज तो आपकी 6 बजे खुलनी थी, क्योंकि भाई मम्मी आए हुए थे। हाँ ये प्लस पॉइंट था, नहीं तो 5 बजे उठना पड़ता। हैं? ये प्लस पॉइंट था, नहीं तो 5 बजे उठना पड़ता। चलो इससे नींद तो पूरी हो जाएगी ना थोड़ी। और आपकी फीवर ठीक हुआ? अभी फीवर थोड़ा है, लेकिन गला नहीं ठीक हुआ। गला पूरी तरीके से, और वायरल चल रहा है ना, उस वजह से सारे बीमार पड़े हैं। जो हमारी सेक्शन के जितने भी बंदे हैं सब बीमार पड़े। गाइस आप भी अपना ध्यान रखें, क्योंकि मौसम का कोई भी पता नहीं होता, कभी अचानक से मौसम गर्मी। चेंज हुआ, उस वजह से प्रॉब्लम्स आ रही हैं। हाँ, तो अचानक फिलहाल से तो गर्मी, अचानक से ठंडा मौसम, किस उस वजह वजह से सर्द गर्म होता है क्या, क्योंकि हम एसी में होते हैं। एसी से बाहर निकलो फिर गर्मी, तो फिर वैसा चल रहा है। तो चलो मिलते हैं आपको ऑफिस में पहुंच के सीधा। क्यों? बिल्कुल। चलो तो चलो ठीक है गाइस, बाय बाय। लेकिन ये शीशे पे पानी कहाँ से आके गिर गई फ्लाईओवर के ऊपर से। अब ये ना हट रही है ना कुछ। अब इसका डर है कि अंदर ना आ जाएगी कहीं किरली। सुबह इसने मूड ही खराब कर दिया है शीशे पे गिरने के बाद। देखते हैं हवा में उड़ती है कहीं कि नहीं उड़ती। अब ये नहीं उड़ेगी, खुद ही निकालनी पड़ेगी। ये खुद ही उतारनी पड़ेगी गाइस, क्या कर सकते हैं यार सुबह। तो चलो पहुंचते हैं ये ऑफिस। भी हमारे साथ ऑफिस चलेगी आज। ये भी आज हमारे साथ ऑफिस ही जा रही है। चलो कोई नहीं, इसको भी ले जाते हैं ऑफिस। बाहर छोड़ देंगे, नहीं होगा ऐसे, कुछ नहीं होगा। तो सुबह का मौसम देख सकते हो यार, क्या बना हुआ है भाई गॉड। गर्मी है गर्मी तो है ही है, लेकिन ऐसे मौसम की वाइब्स कुछ अलग ही है। लेकिन बाहर ठंडी हवा है, गाड़ी में थोड़ी गर्मी लगती है, बाहर तो ठंडी हवा है। तो चलो पहुंचते हैं ऑफिस, फिर मिलते हैं आपको आराम से। ऑफिस पहुंच गए थे तो ये कहते हैं कि आप उतर जाओ, मैं गाड़ी घुमा के लगा लेता हूँ। तभी गाड़ी घुमा रहे हैं, तो अभी हम प्रॉपर अपने टाइम पे ऑफिस पहुंच गए हैं। तो हम अंदर अटेंडेंस पंच करते हैं अपना, फिर मिलते हैं माँ बाप को लंच टाइम। ओके। तो गाइस अभी आए हम लंच करने, और आज सेहत दोनों की ख़राब है। इनको भी जुकाम है, बुखार, मुझे भी। और अभी लंच करते हैं, बारिश का पूरा मौसम। तो गाइस अभी ऑफ करके निकल गए घर के लिए। आज ना मतलब मेरी तो फिर हालत थोड़ी ठीक है, लेकिन इधर तो भाई साहब बिल्कुल भी ठीक नहीं है। इनको आज बोला भी नहीं जा रहा। एक तो फीवर है, ऊपर से कोल्ड भी है, और गला भी पकड़ा हुआ है इनका। तो आप कैसे जल्दी ठीक हो गए? मुझे यार मैंने सिर्फ नॉर्मल मेडिसिन ली थी, और मतलब और कुछ तो मैंने गर्म पानी पिया बस। मैंने जो गर्म पानी पिया ना वो बहुत तेज था, मतलब जैसे उबलता हुआ पानी होता है ना, मैं वो वाला पिया। 2-3 गिलास ही पिए 2 दिन में, तो लेकिन उससे मुझे फर्क पड़ गया। आपने नॉर्मल पिया ना, इसलिए नॉर्मल और गर्म में बहुत फर्क है। उससे क्या होता है कि कोई इन्फेक्शन होगी तो वो खत्म हो जाती है। क्योंकि कोविड में भी मैंने गर्म पानी ही पिया था। आपको कोविड हुआ था? मुझे 2 टाइम्स कोविड हुआ था। 2 टाइम्स नहीं हुआ था, 1 टाइम हुआ था। किसको? आपको। मेरे को 2 टाइम हुआ था, दूसरे साल भी हुआ था। नहीं जी, दूसरे साल भी हुआ था, लेकिन उस साल मेरा उतना पता नहीं चला था। लेकिन जो फर्स्ट में हुआ था ना वे में, मेरा उसमें पॉजिटिव आया। मैं 15 डेज क्वारंटाइन। भाई साहब वो जेल होती है, जेल से भी खतरनाक होता है बदतर बंदा वो। खाना भेजते थे ना,
मुझे सिर्फ दरवाजे से खाना मिलता था, वो भी जो मेरे फ्रेंड्स थे वो प्रोवाइड कराते थे मुझे खाना, लेकिन वो भी एक किस्म की ऐसे लगता था जैसे जेल है ना, जेल वो होती थी। वो टाइम भी निकल गया, सारे टाइम वो टाइम निकल गया, लेकिन अब ना कोविड है भाई, मैं तो कान पकड़ता हूँ, अब कोविड नहीं आना चाहिए। और उस समय जिन जिन लोगों को कोविड हुआ था ना, वो लोग भी यही बोलते थे कि यार ये क्या बीमारी आ गई है, तो वेट बढ़ गए, फैटी लिवर आ गया कुछ मतलब वो मेडिसिन इतनी स्ट्रॉन्ग होती थी ये वो, पर मैंने तो मेडिसिन नहीं खाई, मैंने प्रिकॉशन ही लिए थे, तो उसी से फर्क पड़ गया था। तो अभी के लिए इनको भी मेडिसिन अभी चेंज करते हैं, आज जाके खुद एक मेडिसिन इनको लॉन्च करके देते हैं। मेडिसिन इनकी चेंज करनी है इनको अभी जाके ना, एक तो एंटीबायोटिक चेंज करनी है, दूसरा इनको एंटी एलर्जिक की चेंज कर दें। बाकी तो इनको चल ही रही है कोल्ड के लिए। कफ तो नहीं है, कफ नहीं है तो खांसी है। सुना कहते कफ नहीं है खांसी है। तो कफ होता है कि कुछ एक बोलो ये ड्राई है या वेट है, अब ड्राई है या वेट है, ठीक है वेट है, मतलब वेट कफ है, सीधा बोलो वेट कफ है। ये कह रहे हैं कि कफ नहीं है, ओनली खांसी है। तो चलो गाइस मिलते हैं अभी शॉप पे, इनको मेडिसिन भी लेके देता हूँ, फिर छोड़ता हूँ घर पे, फिर वापस शॉप पे जाऊंगा। तो अभी पहुंच गए हम विक्रम चौक। तो गाइस अभी पहुंच गए थे विक्रम चौक, देख सकते हो धूप कितनी खतरनाक है, आज गर्मी तेज है। हम पहुंच गए विक्रम चौक और आज गर्मी भी बहुत तेज है, धूप इतनी तेज निकली हुई है बाहर, और 2 दिन हो गए ना बारिश नहीं हुई, और इस वजह से फिर से दोबारा गुम्मा हो गया और फिर गर्मी बहुत तेज हो गई है। चलो ये दिन भी चले जाएंगे, फिर आएगा हमारा सर्दी का मौसम, जो कि मेरा फेवरेट मौसम है, अक्टूबर नवंबर, जो बिल्कुल ना सर्दी होती है ना गर्मी होती है, वो वाला मौसम सबसे बेस्ट होता है। तो गाइस अभी हम बावे वाले पुल पे, तो जय माता दी। जय माता दी। जिन्होंने पता ये लोगों को कि जब इस पुल पे हम पहुंचते हैं तो किसको प्रणाम करते हैं, वो सबको करना चाहिए, बावे वाली माता को। ऐसे तो जाना नहीं होता कभी, हाँ जाते हैं जब बुलावा आता है तभी जा पाते हैं, ऐसे बिन बुलावे तो कोई भी नहीं जाता। वैष्णो माता गए हुए कितना टाइम हो गया, आपको कितना टाइम हो गया वैष्णो माता गए हुए? ऐसे तो मेरा हर साल में 2 चक्कर लगते थे, लेकिन अब जब तक मुझे लग रहा है कि 1.5 साल हो गया, आर्यन के उसमें गया था, मुंडन करने के लिए गए थे, वो हो गए 2 साल हो गए मुझे वैष्णो माता गए हुए, लेकिन बुलावा नहीं आया। टाइम हो गया, मुझे लगता है मैं लास्ट टाइम में 12th में थी जब मैं तब वैष्णो माता गई, कि मैं 10th में थी, उसके बाद मैं आज तक वैष्णो माता, क्योंकि मेरे को बुलावा ही नहीं आया वैष्णो माता का। कोई नहीं, आ जाएगा, जब आएगा तब पता नहीं चलेगा कि कब बुलावा आता है। जब जाना होता है चलो बुलावा आया है माता ने बुलाया, तब पता भी नहीं चलता, सीधे हाँ जाना है, कोई प्रोग्राम भी नहीं होता है तब भी बंदा चला जाता है। कोई नहीं, देखते हमारा कब बनता है प्रोग्राम वैष्णो माता जाने का। वो तो अब आफ्टर मैरिज, मुझे लगता है वो दिसंबर में ही बनेगा, उससे पहले तो कोई चांस नहीं है हमारा वैष्णो माता जाने का। तो दिसंबर में ही जाएंगे, दिसंबर में ही जाएंगे भाई, दिसंबर में जाएंगे हम 10-12 तारीख को। 10 या 12 नहीं हो सकता, हाँ 10-12 ही हो सकता है, देखते हैं। इतना लंबा तो नहीं करना, 10-12 ही देखते हैं जब वैष्णो मिल जाता है। क्या न्यू वहाँ पे हुआ है, काफी चेंजेस आई होंगी वहाँ पे भी। हाँ, 1.5-2 साल के बाद बंदा जाएगा तो चेंजेस तो होती हैं। तो जो बंदा 10 साल के बाद जाएगा तो उसे तो फिर तो उससे तो बहुत ज्यादा चेंजेस दिखेंगे उससे तो कोई नहीं, हम गोल्डन टेम्पल भी जाएंगे। नकोदर सबसे मुझे अच्छी जगह लगती है, नकोदर जाने का मेरा सपना है। कब लेके जाओगे मुझे नकोदर आप? देखते हैं कब जाना है, वो तो डिपेंड करेगा जहाँ से बुलावा आएगा। देखो ऐसे धार्मिक स्थान पे जाना हो, जब तक आपको कोई बुलावा ना हो ना, तब तक आप कहीं नहीं जा सकते। मेरा मन पिछले 3 साल से है कि मैं केदारनाथ जाऊंगा, लेकिन नहीं जा पा रहा हूँ। अब भगवान ने सोचा कि दोनों साथ जाएंगे तभी आपको बुलावा नहीं आया था, ठीक है कि अकेला बंदा क्या करने जाएगा, घर वालों के साथ, किसी न किसी के साथ हो सकता है, किसी के साथ। तो देखो कब आता है बुलावा, कब नहीं आता, देखते हैं, हमें भी कब आता है बुलावा। तो चलो हम तो बख्शीनगर भी पहुंच गए भाई साहब, बात करते करते पता ही नहीं चला। अब हम यहाँ से मेडिसिन लेंगे, जाएंगे घर।
तो गाइस शॉप पे पहुंच गया हूँ अभी। बाहर बहुत ज़्यादा गर्मी है आज, तगड़े वाली, और एसी चल ही रहा है कंटिन्यू। ये जनाब जी इधर बैठे हुए मज़े से। बाहर से मैं आया हूँ, बहुत बुरी हालत है आज, इतनी गुमा है ना। पहले आए थे शॉप पे, मेडिसिन छोड़ी, तो उसके बाद कविता को छोड़ने गया घर पे, अभी उसको छोड़ के वापस आया हूँ शॉप पे। अभी शॉप के ऊपर वेट करते हैं क्योंकि किसी ने आना नहीं है, उनसे ही मिलना है। तो साथ में शाम को वही सेम टाइम कि आज थोड़ी सेहत में फ़र्क है, उस वजह से आज थोड़ा लेट ही जाऊँगा। तो यहाँ पे माता रानी जी को करते हैं प्रणाम, क्योंकि सुबह तो मैं आया नहीं, तो अभी आया हूँ। चलो करते हैं वेट, मिलते हैं आपको जब निकलेंगे यहाँ से। तो गाइस जैसे कि आपको बता दूं, मैंने माइक ऑर्डर किया था, मेरा माइक आ गया हुआ है। अभी इसकी मैंने अनबॉक्सिंग करनी है, अनबॉक्सिंग करते हैं इसको और फिर दिखाते हैं आपको कि कैसा है ये। तो अभी इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ मैं, क्योंकि मैंने इसका बॉक्स तो खोल दिया है सारा। कनेक्ट करता हूँ, कनेक्ट करके फिर आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि मैंने कनेक्ट कर दिया था, तो अभी मैं ये माइक से बात कर रहा हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि इसमें कैसी आवाज़, इतनी दूर से बैठूंगा तो कैसी आवाज़ आती है। तो वो देखते हैं कि कैसी आवाज़ आएगी। अभी मुझे भी कंफर्म नहीं है कि कैसी आवाज़ है, मैं चेक करता हूँ और अगेन बताता हूँ आपको। तो गाइज माइक को कनेक्ट कर लिया और एकदम फर्स्ट क्लास आवाज़ है। अब मतलब कि मैं यहाँ पे कॉलर पे भी लगा के आराम से बात कर सकता हूँ, और बाकी तो आप देख सकते हैं कि कैसी आवाज़ आएगी कैसी नहीं आएगी। बाकी आपको कल पता चलेगा व्लॉग में कि कैसा है। मुझे भी अभी पूरा कंफर्म नहीं है कि कैसी आवाज़ है। अनबॉक्सिंग तो कर दी, अनबॉक्सिंग की आपको अलग से वीडियो मिल जाएगी कि कैसे इसको कनेक्ट करते हैं फ़ोन के साथ, अगर हम मंगवाते हैं तो कैसे कनेक्ट करते हैं और कैसे इसको यूज़ करते हैं। तो चलो दिखाते हैं। अभी पहुंचा हूँ घर पे और ये जनाब जी आ गए मेरे पास। और आज इसने पता क्या ड्रामा किया है, ताई जी को बोलता है कि दादी आज सुमित चाचू ने नहीं आना है, क्योंकि चाचू 3 दिन घर आते हैं, चौथे दिन ये पुरखू जाते हैं। आज नहीं घर आना, आज उसके लिए खाना नहीं बनाना। तो तूने क्यों बोला खाना नहीं बनाना? मैंने खाना नहीं खाना था, चौथा दिन था। तो फिर क्या हो गया? मैंने घर नहीं आना था हैं? देखा, इतना शैतान हो गया कि ये कहता है कि 3 दिन आप आते हो घर पे, चौथे दिन नहीं आते। तो चौथे दिन मैं पुरखू जाता हूँ। तो ये इसकी शैतानियाँ हैं। कहाँ जाता हूँ पुरखू? मैं रोज तो घर आता हूँ। हाँ, कभी कभी पछोता नहीं हुआ दिन जाते हैं? छोटा ही अच्छा, साथ में ये कह रहा है कि मैंने व्लॉग में नहीं आना। क्यों नहीं आना तूने व्लॉग में? एक दिन, क्यों? एक दिन नहीं आऊंगा कभी। क्यों नहीं आऊँगा? क्यों नहीं आना तूने व्लॉग में, ये तो बता ना। मुझे बस इतना बता दे, तुझे किसने बोला व्लॉग में नहीं आना है? तुझे किस महान शख्स ने बोला कि तू व्लॉग में नहीं आना? अच्छा, मन नहीं कर रहा तेरा व्लॉग में आने का? मन नहीं कर रहा? नहीं, मुझे बताना किसने बोला। आ रहा है तो तुझे किसने मना किया? सच बोलना, सच बोलना। ऐसे पागल बना रहा हूँ। अच्छा, मेरे को पागल बना रहा है मतलब? पक्का तुझे किसने? मम्मा ने बोला, पापा ने बोला, किसने बोला? बुद्धू बना रहा हूँ मैं, किसी ने नहीं बोला। किसने नहीं बोला? नहीं बोला। तो चलो गाइज, अभी खाना आ रहा है, क्योंकि तूने खाना खा लिया। मैंने अभी नहीं खाया, मेरे साथ खाऊंगा। नहीं, अच्छा मेरे साथ खाएगा? हाँ। क्यों? क्योंकि मम्मी ने तेरे को खाना नहीं खिलाया। खिलाया पर मैंने बोला भी खा रहे, पर मैंने खाया नहीं। अच्छा, तूने मेरे साथ ही खाना है। तो चलो गाइस, आता है खाना, खाते हैं तो करते हैं ब्लॉग का एंड। और ये भाई सब देखो, अभी इसको मारी मेरे से पढ़नी है। अभी ये मेरे को कह रहा है वीडियो बनाओ मेरी। कौन सी शॉर्ट वीडियो? कहता मैंने गाना बोला। कौन सा गाना बोलना है? पता नहीं कौन सा। बोल रहा था ना अभी, तुझे बोल रहा था। कौन सा? कुछ बोल रहा था, ट्यूशन टीचर, पता नहीं क्या कुछ। कौन सा बोल रहा था, बताना। गाना हाँ, बोला था ट्यूशन टीचर के बारे में कुछ बोल रहा था ना। कौन सा गाना बोल रहा था? नहीं होगा। तो गाइस, इसको मुझे लग रहा है ट्यूशन टीचर से आज मार पड़ी है अच्छी खासी, तभी ये आज कोई चीज़ें छुपा रहा है। इसको मैं बाद में ऑफ कैमरा पूछूंगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, फिर कल बताऊंगा कि क्या हुआ इसके साथ। है यही हुआ, यही हुआ। देख लो, मैंने पकड़ लिया, पक्का बोला होगा इसको कुछ ना कुछ। हाँ देख, कोई नहीं है, यही हुआ ना, यही हुआ ना, ये नहीं हुआ। यही हुआ है, यही हुआ, यही हुआ ना। सच बोला, यही हुआ ना, नहीं हुआ। यही हुआ ना। नहीं हुआ। ट्यूशन टीचर ने मारा? नहीं कुछ बोला? नहीं। कान पकड़े होंगे नहीं कि तू व्लॉग बनाता है, कुछ बोला? नहीं नहीं। हाँ, पक्का पुत्र। तो चलो गाइस, करते हैं व्लॉग का एंड। गुड नाइट, बाय बाय, टेक केयर, बाय बाय।